हे गाइस, आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ समथिंग क्यूट। इस वीडियो में आप एंड तक ज़रूर देखना। आप देख रहे हो यहाँ पे एक नेस्ट, ये ब्लैक वाली चिड़ी का नेस्ट है। आप देख सकते हो ये 2 ईंट के बीच में रखा हुआ है, मतलब एकदम पक्का जुगाड़ किया हुआ है। देख सकते हो जैसे यहाँ पे कोई बारिश कोई हवा का कोई मैटर नहीं है, मतलब ये इसको कुछ नहीं होगा। यहाँ देख सकते हो, और इस घोंसले के ऑनर हैं ऊपर, देख सकते हो आप। यहाँ पे बैठी हुई है 2 चिड़िया। गाइस मुझे पता नहीं है इनमें से मेल है या फीमेल है, दोनों फीमेल, आई डोंट नो, बट आप देख सकते हो ये ऑनर है इसके। ये इनका फर्स्ट घोंसला था। और एंड गाइस, इफ़ यू वांट टू सी द क्यूट ग्लिम्प्स ऑफ द बेबी बर्ड, देन मेक श्योर यू वॉच दिस वीडियो टिल द एंड। तो ये जो लोकेशन आप देख रहे हैं ना, ये जो यहाँ पे दिख रहा है आपको एक बड़ा वाला होल, यहाँ पे इसने अपना दूसरा वाला घोंसला बनाया है। इसके बच्चे पहले वाले घोंसले में भी थे, वो शायद बड़े होकर उड़ गए होंगे, मैंने ध्यान नहीं दिया इतना। और ये आप देख सकते हो दूसरे वाले में अभी भी बच्चे हैं, छोटे छोटे क्यूट क्यूट से बच्चे हैं इसके। और मेरे घर में ये डॉग भी रहते, बट ये कुछ नहीं बोलते, इनको पता ही नहीं है यहाँ पे कुछ है भी। जगह देख रहे हो आप? हाँ, चिड़िया ने मस्त जगह सिलेक्ट किया अपने बच्चों के लिए। यहाँ से साइड से किसी भी एंगल से बिल्कुल नहीं दिखता है यहाँ पे किसी पंछी के बच्चे भी होंगे। हम बस इसे थोड़ा सा दूर से देख रहे हैं, बिकॉज वी डोंट वांट टू डिस्टर्ब हर। सेफ्टी कम्स फर्स्ट, राइट? सो आप देख सकते हैं आगे। सोचो, इतनी छोटी सी बर्ड कितनी मेहनत से एक एक तिनका जोड़कर अपना घर बनाती है। सीरियसली, नेचर इज़ ट्रूली अमेजिंग। Guys, are you ready? Okay guys, 3, 2, 1. Here we go. ये रही हमारी लिटिल बेबी बर्ड की फर्स्ट क्यूट सी ग्लिम्प्स। ये बहुत ज़्यादा टाइनी है, कुछ दिनों का था भी जब इसकी मदर घोंसले से बाहर निकलते टाइम इसको गिरा दिया था नीचे। ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट था, इसीलिए मैंने इसको पेपर पे उठाया। मुझे डर लग रहा था कहीं मेरे हाथ की वजह से इसको कुछ हो ना जाए। फिर मैंने पेपर की हेल्प से इसको नेस्ट के अंदर रख दिया था फाइनली। सो अब देख सकते हैं इसके नेस्ट में वो बर्ड चिड़िया अभी भी बैठी है। आप उसकी ये टेल देख रहे हो। दैट्स ऑल फॉर टुडे गाइस। अगर आप इस क्यूट फैमिली की नेक्स्ट जर्नी भी देखना चाहते हैं, देन डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब। सी यू इन द नेक्स्ट ब्लॉग। बाय, टेक केयर।